तो गाइस यार इस वीडियो में चेंज करेंगे इसकी सर्वो मोटर को, क्योंकि ये माइक्रो सर्वो मोटर है जो कि काफी छोटी आती है। ये मोटर इसलिए यूज की थी, उस टाइम पर हमारी बड़ी सर्वो मोटर नहीं आ पाई थी, जिस वजह से इसको यूज करना पड़ा था। तो गाइस हमारी सर्वो मोटर आ चुकी है, तो चलिए इसको अनबॉक्स करके अपने ट्रैक्टर में असेंबल करते हैं। और इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि सर्वो मोटर कितना वेट इजिली ले पाती है। तो वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।